क्या तुमने अभी धनतेरस के टाइम पे बाइक ली थी और तुम्हारी बाइक में नॉकिंग साउंड आने लग गया है? सो आइए जानते हैं क्यों होता है और कैसे बच सकते हैं। अभी जो जिनकी बाइक में नहीं आ रही है नॉकिंग साउंड, वो कैसे बच सकते हैं। सो लेट्स बी अ बेटर राइडर विद टू लेजी इंजीनियर। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो सबसे पहले जानेंगे कि नॉकिंग साउंड सब इंजन में नई बाइक में आने का प्रॉब्लम क्या होता है। सो तुम जब नई बाइक लेके आते हो और एकदम से भगाने लग जाते हो, ये भाई तो देखो व्हीली मार रहा है एकदम एजेंसी में ही अंदर ही मार दिया। सो बाहर जाके तुम उसको बेमतलब कोल्ड स्टार्ट नहीं कर रहे हो, बेमतलब रैप कर किए जा रहे हो, आप स्पीड चला रहे हो 100 प्लस ही भगाते जा रहे हो। सो इसके कारण क्या होता है कि जो इंजन की पार्ट होती है वो बहुत नई होती है और उसमें बहुत जल्दी घिसाई हो जाती है, जो कि होनी नहीं चाहिए। कंपनी वाले भी सजेस्ट करते हैं कि 500 to 1000 किलोमीटर आप इसको बहुत ही स्मूथ चलाओ, बहुत ही नॉर्मल चलाओ। क्योंकि जो फर्स्ट सर्विस जो होती है उसमें इंजन ऑयल जब निकलता है, उसमें बाइक की जो स्क्रैचेस जो होती है उसके पार्ट्स भी थोड़े थोड़े बुरादा बन के निकले रहते हैं। सो इसी के कारण कंपनियां बोलती हैं कि अभी बाइक भगाओ मत, क्योंकि बाइक आपकी सीज हो सकती है। नॉकिंग साउंड तो बहुत ही छोटा बात है, सीज होगी फिर खर्चा भी मोटा आएगा, जिसके कारण आपकी पॉकेट भी ढीली हो जाएगी। सो इससे बचने का एक ही तरीका है, आप जब बाइक लेते हो तो उस बाइक को बहुत ही हल्के से चलाओ, 40 50 60 की स्पीड में चलाओ, मेंटेन करो थोड़ी बहुत। मिनिमम 500 to 1000 किलोमीटर आप मेंटेन करोगे तो आप सीख भी जाओगे कि बाइक को मेंटेन कैसे किया जाता है। सो आप इन फ्यूचर आपको मोटा खर्चा आने से भी बचोगे और आपकी बाइक की हेल्थ भी बहुत ज़्यादा बड़ी रहेगी। इसी वीडियो के लिए आप मुझे फॉलो करें, कहीं खो ना जाऊँ मैं। सो चलते मिलते हैं किसी और व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हैव अ सेफ राइड।